आज हम आपको बताने जा रहे हैं 2 वर्ड्स की प्रोनाउंसिएशन जो अक्सर हम गलत बोलते हैं। सो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। पहला है हमारा WHEELE, वीडल। वीडल वीडल माने होता है लुभाना या फुसलाना। दूसरा है हमारा WHEEZE, इसको कहा जाता है वीज। वीज वीज माने होता है साय साय की आवाज़। साय साय की आवाज़ जब कभी आती है कि साय साय की आवाज़ आ रही है रात में, बहुत ज़्यादा रात में आ जाती है इसकी आवाज़। सो ब्रीथिंग साउंड भी इसको कहा जाता है। ब्रीथ वीज वीज माने होता है साय साय की आवाज़। और वीडल वीडल माने होता है लुभाना या फुसलाना। 2-3 बार आप प्रोनाउंस करें, प्रोनाउंस हो जाएगा। आज का इतना है गाइस। वीडियो आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब।